हेलो गाइस, मैकेनिक भाई और मेरे दोस्तों, आज मेरे पास देखिए डिस्कवर ऑन 25 जो कि है इसका इंजन प्रॉब्लम साउंड। तो चलिए ये जो इंजन है रोकार कैम से दिखा दिया है। इसमें रोकार कैम से क्या ख़त्म हो गया पूरी तरह से। इसके लिए हम खुला है तो अभी इसका ऑयल पम्प चेंज करेंगे। ठीक है, देखिए ये ऑयल पम्प है। ये जो है ऑयल पम्प न्यू वाला, दाम ज़्यादा नहीं, 196 रुपया है। देखिए काम कैसे करता है उसके बारे में आप लोगों को बताऊँगी आज। देखिए यहाँ पे थोड़ा सा ऑयल देना है। ठीक है, थोड़ा सा ऑयल देने के बाद आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं हमारा ऑयल पम्प काम कर रहा है कि नहीं। ऐसे घुमा के काम कर सकते हैं। ये जो है ऑयल एक बार ऐसा घुमाएंगे तो जाएगा अंदर में, रिटर्न जाएगा, और ऐसा घुमाएंगे तो हमारा ऑयल पंप काम करेगा, ऊपर में आएगा। ठीक है, इस तरह से काम करता है। इस यहाँ पे थोड़ा सा ऑयल देके इसको घुमा के देखिए। ठीक है, तो हम इसे पे चेक कर लिया हूँ, अच्छा ही है। तो अभी इसमें फिटिंग करेंगे। चलिए फिटिंग करता हूँ। तो चलिए हम टाइमिंग से लगा दिया, टाइमिंग गार्ड भी नया लगा दिया। देखिए क्लच असेंबली डालेंगे पूरा नया, रिको कंपनी में है जो, इसको डालेंगे। चलिए लगाता हूँ। मैकेनिक में जब भी आप लोग हेड फिटिंग करते हैं तब ये जो डिस्कवर है, डिस्कवर हेड में एक देखिए ये है, ये जो है अंदर में होल दिखाई दे रहे होंगे आप लोगों को। ये होल क्लियर रखना है। ठीक है, ये जो है होल इसको क्लियर रखना है, इसमें से इंजन ऑयल वापस जाता है। ठीक है, तो इसको जब भी फिटिंग करें अच्छी तरह से देखकर फिटिंग करें। बाकी हम नया कैमशाफ्ट, नया रोकर और स्टैंडर्ड रिंग भी है। देखिए 200 रुपये MRP है इसका, रिंग भी लगाएंगे। ये जो है कैमशाफ्ट 596 रुपया है। ये जो है रोकर 358 रुपीज़ है एक पीस का। तो चलिए इसको यहाँ फिटिंग करता हूँ।